हेलो गाइस, आज हम लोग प्रोटोनर का पीवीसी एडजस्टेबल डंबल अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। लेट्स गो। ये देखिए, पहले हम लोग सैनिटाइजर का यूज़ कर लेते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो चाहेंगे वो ऑर्डर कर सकते हैं। ये 10 kg का है। ये देखिए, मैंने इसको फेंका अंदर और ये मैं इसे अब अनबॉक्सिंग करता हूँ। एक सेकेंड गाइस। काफी गर्मी है गाइस। ये देखिए गाइस, ये देखिए, ये प्लास्टिक का है डंबल और ये आप देख सकते हैं, काफी ठीक है। ये दो से अंदर फेंका। ये है प्लेट्स, पीवीसी प्लेट्स। ये है 2.5 kg। ये देखिए, ये देखिए गाइस, टू 2.5 kg। इस तरह का ये 4 प्लेट्स हैं। मैं ये आपको सारा को खोल के दिखाऊंगा आज।
जैसा कि आपने देख रहे हैं, ये 4 प्लेट है, 1 2 3 4। ये 4 प्लेट। ये डंबल मैंने ऑर्डर किया था 749 में, जो कि मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आपको मैं ये एडजस्ट करके दिखाता हूँ। जैसा कि ये 2 रेडी हो गया है, 2 और रेडी करके मैं दिखाऊंगा सभी को। ये ठोस है एकदम। वन मिनट गाइस। सो ये अब हमारा डंबल तैयार हो गया है। इसे आप चाहेंगे इस तरह ले सकते हैं। ये देखिए आप सभी का डंबल हो गया है तैयार। ये हुआ से आपका डंबल। मैं ये सैनिटाइजर लगा लेता हूँ। हेलो गाइस, ये रहा मेरा अनबॉक्सिंग किया हुआ प्रोडक्ट। तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर जो चाहे वहाँ से परचेस कर सकते हैं इसे। अगर इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ये आपका प्यारा सा चैनल। थैंक यू।